નીટની પરીક્ષામાં એલન અમદાવાદના વિદ્યાર્થી વેદ પટેલે મેળવ્યું નીટમાં એઆઈઆર જીરો વન મેળવતા સમગ્ર ભારતમાં ટોચ પર આવ્યો છે નેશનલ ટેસ્ટિંગ એજન્સી દ્વારા આયોજિત દેશની સૌથી મોટી મેડિકલ પ્રવેશ પરીક્ષા નીટના પરિણામોમાં એલન કેરિયર ઇન્સ્ટિટ્યૂટના વિદ્યાર્થીએ ફરી એકવાર ઇતિહાસ રચ્યો છે અને વિદ્યાર્થીઓએ દેશભરમાં તેમની શ્રેષ્ઠતા સાબિત કરી છે આ વિશેષ ઉપલબ્ધિને લઈ એલ એનની ટીમ વિદ્યાર્થીઓ તેમના વાલી અને શિક્ષકોએ સેન્ટર હેડ અને મેડિકલ વિભાગના વડા પંકજ બાલદીની ઉપસ્થિતિમાં સિંધુ ભવન કેન્દ્રમાં ભવ્ય કરી હતી વિદ્યાર્થી વેદ પટેલે સાતસો વીસ ગુણ મેળવીને ઓલ ઇન્ડિયા રેન્ક વન મેળવ્યો છે આ સાથે અન્ય ત્રણ વિદ્યાર્થીઓ મંદાર સોની સાતસો પાંચ ગુણાંક એકસો એક્યાસી પટેલ મન ખોડાભાઈ સાતસો પાંચ અને તસ્મિન દાઉદી સાતસો પાંચ ગુણાંક મેળવીને ટોપ ત્રણસોમાં સ્થાન મેળવ્યું હતું આ કાર્યક્રમમાં વાઇસ પ્રેસિડેન્ટ પંકજ કાબરા એન્જિનિયરિંગના હેડ અંકિત અગ્રવાલ એડમિન હેડ અંકિત મહેશ્વરી અને પી સી એફના હેડ અભિષેક મહેશ્વરી પણ વિદ્યાર્થીઓને પ્રોત્સાહિત કરવા હાજર હતા આ વર્ષે નીટ યુજી માટે રેકોર્ડ ચોવીસ લાખ થી વધુ અરજીઓ કરવામાં આવી હતી પાંચસો એકોતેર શહેરમાં આવેલા ચાર હજાર સાતસો પચાસ વિવિધ કેન્દ્રો પર અને ભારત બહારના ચૌદ શહેરોમાં આયોજન કર્યું હતું પાંચ उसका रिजल्ट अभी चार जून को डिक्लेयर हुआ जिसके अंदर ऑल ओवर इंडिया से एलन से 26 स्टूडेंट्स जो हैं वो परफेक्ट स्कोर यानी कि 720 आउट ऑफ 720 पर हैं और एल अहमदाबाद से भी हम लोगों ने परफेक्ट स्कोर दिया है वेद पटेल जिन्होंने 720 आउट ऑफ 720 गेन करे हैं जो कि पहली बार ही एल अहमदाबाद से है क्योंकि 2020 के अंदर ये आफ्ताब ने एल एन कोटा से बनाया था और उसके बाद ये ऐसा मौका है जब लगभग 67 स्टूडेंट्स ने 720 आउट ऑफ 720 गेन करे हैं एल एन अहमदाबाद जो कि हमेशा से बढ़िया रिजल्ट्स देता आया है इस बार खुद ने ही खुद का रिकॉर्ड तोड़ा है और हम लोगों ने इस बार थर्टी स्टूडेंट्स हैं जो सात प्लस स्कोर पर है और सिक्स एटी प्लस स्कोर करने वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो 80 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सिक्स एटी प्लस स्कोर किया है और सिक्स फिफ्टी अबाउ स्कोर करने वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो वन फिफ्टी थ्री स्टूडेंट्स हैं एग्ज़ाम्स थोड़े से आसान हो रहे हैं लेकिन ये एग्ज़ाम कंसिस्टेंसी का ही होता है और यहाँ पर वेद ने और बाकी बच्चों ने कंसिस्टेंसी रखी है और बहुत अच्छा रिजल्ट पाया है गुजराती मीडियम के अंदर भी बच्चों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन करा है जहां पर मन पटेल ने 715 का स्कोर करा है जो कि गुजरात के अंदर टॉप मोस्ट स्कोर है और वहीं पर वेद पटेल का भी जो 720 आउट ऑफ 720 है वो गुजरात के अंदर फर्स्ट ही है क्योंकि उनकी जो 67 स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर रैंक 40 है बट गुजरात के अंदर वो फर्स्ट ही है तो टोटल इनऑल कहा जाए तो बच्चों की जो मेहनत है वो रंग लाई है क्योंकि हम लोगों को भी यही देखना होता है कि चाहे एग्जाम के रूल्स कोई भी हो आपको उन्ही रूल्स के अकॉर्डिंग प्ले करना होता है और इन बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है और दे हैव कम आउट विद फ्लाइंग कलर्स सो कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल द स्टूडेंट्स एल के साथ मैं पिछले छह साल से हूँ सेवन स्टैंडर्ड से और अभी इस बार मेरा रिजल्ट नीट में सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी आया है एंड अफकोर्स आई एम वेरी हैप्पी फॉर दैट एंड उसका क्रेडिट मैं देता हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल गॉड को भगवान को ऑलवेज देयर मी मेरे पेरेंट्स को स्पेशली मेरी मदर मिस एग्जाम देने में जाता था होती उनकी थी और माई सिस्टर शी वॉज अ ग्रेट गाइड फॉर मी एंड ऑफकोर्स द होल एल एन टीम एल एन अहमदाबाद टीम सॉरी हु ऑलवेज देयर हुज अस सो थैंक यू ऑल थैंक यू सो मचर का फ्यूचर अभी होप सो एम्स दिल्ली मिल जाए एंड देन MBBS. और उसके बाद MBBS को था था। आ, अभी कोई स्पेसिफिक फील्ड नहीं की बट जो भी होगी ऐसे yes. देखा जाए कि स्टडी आर्स से बात करें तो एल एन के क्लासेस के अलावा मैं ट्राई करता था कि फाइव टू सिक्स स्टडी में दे पाओ जो क्लास में होता था मैं ट्राई करता था कि वो उसी दिन वेरी सेम डे हो जाए और क्योंकि बैकलॉग्स होता था फिर वो आगे काफी दिक्कत देता था एंड वन इम्पोर्टेंट थिंग मैंने कोई भी मिल्स स्किप नहीं किया और स्टार्टिंग ईयर्स में मीन्स इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टार्टिंग में मैं ट्राई करता था कि मैं कंटिन्यूस एट आवर्स स्लीप ले पाऊँ एंड ऑफकोर्स टीचर्स का तो मतलब अब जब भी उनसे कुछ भी पूछे दे आर ऑलवेज देयर फॉर अस मतलब डाउट भी पूछो सो यू हैव द आंसर सो देर ऑलवेज अ ग्रेट हेल्प रिपोर्ट संजीव राजपूत साथ अमी भट्ट्रोत्रिया टीवी गुजरात अहमदाबाद जोता रहो टी नाइन गुजरात निर्भय निष्पक्ष निरंतर